अध्यक्ष महोदय, फाइनेंस बिल के ऊपर बात करने का मौका दिया, मैं बहुत बहुत आभारी हूँ आप। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारा फाइनेंस मिनिस्टर श्री निर्मला सीतारामन जी ने 24 का फाइनेंस बजट रखते हुए इस देश के युवा के लिए, इस देश को आगे बढ़ाने के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट को दूर करने के लिए मोर ट्रांसपेरेंसी के साथ ये बजट को लाया है। ये बिल में जो कॉरपोरेट टैक्स के बारे में बार बार हमारा सांसद लोग बात कर रहे हैं, उन लोगों को मैं ये बताना चाह रहा हूँ, वी ब्रॉट ट्रांसपेरेंसी इन द इनकम टैक्स विंग एंड एज वेल एज इन द अदर डिपार्टमेंट्स ऑल्सो, ड्यू टू विच द पर्सन्स दोज हु रेस्पेक्ट द गवर्नमेंट हैज बीन इंक्रीज एंड द नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स स्ट्रेंथ हैज बीन इंक्रीज इन दिस कंट्री। A such a transparency has been brought in the income tax department, and a person who is filing the income tax don't know where and who is scrutinizing his income tax papers, and the officer also don't know where does the application came from. Such a type of transparency is brought in the income tax system, so the persons, those who are the taxpayers, number has been enormously increased in this country. This clearly shows the people of this country are showing the confidence on the government which is led by the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. Mananiya Adhyaksh Mahoday, hamara Telangana rajya mein bar bar iske pehle jo sarkar tha, TRS sarkar ya jo sarkar 6 mahine ke pehle government mein aaya tha, wo sarkar, ye do sarkar, Congress ki sarkar hi hone do aur TRS ka sarkar hone do, कभी भी स्टेट में कुछ अच्छा हुए तो उन लोग करे बोलते, अगर कुछ बुरा हुए तो वो सेंटर के ऊपर डालने के लिए कोशिश करते रहते। हर बार वो 10 साल का बीआरएस का रूलिंग होने दीजिए, नहीं तो 6-7 महीने का कांग्रेस का रूलिंग होने दो। कोई भी एक बात, कभी भी कुछ राज्य के लिए केंद्र सरकार ने कुछ अच्छा करता, उस अच्छा चीज़ के बारे में इन लोग कुछ भी नहीं करता, बार बार बदनाम की पॉलिटिक्स करना है, उसके अलावा कुछ भी नहीं कर रहा है। अध्यक्ष महोदय, तेलंगाना में 28 लाख 88 करोड़ 88 लाख 11,000 रुपीस पब्लिक मनी हैज बीन स्पेंट बाय द दीदेन गवर्नमेंट, टीआरएस गवर्नमेंट फॉर 10 इयर्स, व्हिच वाज फाउंड फॉल्ट बाय द काग डिपार्टमेंट, एंड काग सेड दैट देयर इज नो परमिशन फॉर दीज 28 करोड़ 88 लाख 11,000 रुपीस। Even if you come to the Pradhan Mantri Awas Yojana, the central government has given Pradhan Mantri Awas Yojana like other states to the Telangana also. Under the scheme of Pradhan Mantri Awas Yojana, the central government is giving the money, and the KCR says he is giving in the name of 2 BHK, but unfortunately they never say that the central government has given the money under Pradhan Mantri Awas Yojana. Now the new government, which is headed by Congress Party and Mr. Revanth Reddy, they are saying that they are going to give Indirama houses, but they are also not saying that this money is being given by the Honorable Central Government under the leadership of Narendra Modi ji for Pradhan Mantri Awas Yojana. At least he says that we want to correlate the money of the Pradhan Mantri Awas Yojana with Indirama houses. Like this, the so many schemes which were given by the central government and the money is being dispersed. Earlier it was under the UPA rule, there was only 32% of the devolution of funds was there, but now it has been increased to 42%, but no one is saying that the states are getting 42% of the devolution of the funds. Usme bhi kaisa kam karke batane ke liye koshish karta. Mananiya adhyaksh mahoday, हम लोग नया नया जीत के हैं, पहली बार सांसद बन के हैं, इतना इतना सीनियर लोग बन के 5 बार 6 बार जीत के आके ये क्या तरीका, मेरे तो समझने में नहीं आ रहा। अगर लैला को देखना है तो मजरू का अंकों से देखो, ये बजट को देखना है तो निर्मला सीतारामन जी का अंकों से देखो, गरीब का अंकों से देखो, पूरेस्ट ऑफ दिस पूर इन कंट्री इज बीइंग सर्वड बाय दिस गवर्नमेंट। यू पीपल आर शाउटिंग अबाउट ओनली ए वन एंड ए टू, क्यों बोले तो आपको ए वन का दावा दिया जाता, ए टू का दावा दिया जाता, कभी भी दावत का। माननीय अध्यक्ष महोदय, एक शब्द भी ये क्या अध्यक्ष महोदय, 2 मिनट बोलने का मौका दिया अध्यक्ष महोदय, इन लोगों का तरीका कैसा है बोले तो 372 में स्पष्ट है, सदन नियमों प्रक्रियाओं से चलता है, उसमें मंत्री जी का स्टेटमेंट मांगा, मंत्री जी ने आपको स्टेटमेंट दे दिया, आपकी मांग पर स्टेटमेंट दिया,
संसद के अंदर, लोकसभा के अंदर, नियम प्रक्रिया के अंदर उस पर स्पष्टीकरण नहीं मांगा जाता। ओके माननीय मंत्री, इन द ईयर 2014 व्हेन ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी केम इनटू पावर, देयर वाज अ डिमांड फॉर टू ब्रिंग वन नेशन वन टैक्स। कांग्रेस लोग बोलते हैं हमारा सोनिया जी का मानस पुत्रिका, बट दे फेल टू इंट्रोड्यूस द जीएसटी बिल 2014। आफ्टर 10 इयर्स ऑफ देयर गवर्नेंस दे कांट डू द एक्ट ऑफ जीएसटी, बट इट वाज ब्रॉट बाय द अंडर द लीडरशिप ऑफ डायनामिक लीडरशिप ऑफ श्री नरेंद्र मोदी जी द जीएसटी वाज बीइंग इंट्रोड्यूस्ड इन दिस कंट्री। इन द ईयर 2017 व्हेन इट वाज इंट्रोड्यूस्ड फॉर द फर्स्ट टाइम फॉर द फर्स्ट मंथ 68,000 crores of rupees has came as the GST tax in this country, and in the last month it has been grown up to the 2 lakh crores. Your Honor, may kindly see, this is all happening just because of the transparency and the government, which is doing all this for the poorest of the poor. But the opposition leaders, they want to always blame the government by saying one or the other thing. Mananiya Adhyaksh Mahoday, main ek hi shabd bolke bolna chahte hain Pappu Yadav ji. अध्यक्ष महोदय, मैं एक ही बात बोल के मैं कंक्लूड करना चाहता हूँ। अगर 2024 का बजट को अगर सही तरीका से देखना है तो वो देखना है तो तेलुगु में कहावत है, अगर लैला को देखना है तो मजरू का अंकों से देखना है। ये लोग ये बजट को देखना है तो पूरा द पूर ऑफ द कंट्री के साथ उसका अंकों से देखना, मगर उन लोग जो नाम लेता ये वे उन लोगों के दावतों में कहा कह के उसका अंकों से देखे थे बजट, उन लोगों को समझ नहीं आता। मैं पहली बार जीत के आया, मेरे को ये बजट का फाइनेंस बिल के ऊपर बात करने का मौका दिया, मगर उन लोगों को तो घंटों घंटों का शब्द करने का आवाज और अवसर दिए तो भी उन लोगों को कई शब्द, एक शब्द भी उन लोग अच्छा भी बोलने के लिए बजट के मना किया, मगर मैं पहली बार आया तेलंगाना से, जहां टीआरएस और बीआरएस और कांग्रेस पार्टी ने पैसा केंद्रीय सरकार से लेता और बदनाम हमारे को करता। कल का बजट में सिर्फ और सिर्फ दो पदों के ऊपर 48,000 crores has been given to the Telangana government, मगर वहां हमारा तेलंगाना कांग्रेस का सरकार ने बड़ा बड़ा फ्लेक्सी लगा के ये बात बोलते तेलंगाना से भाजपा को 8 MP दिया, 8 paisa भी नहीं लाता। वो 7वीं क्लास पढ़ा, 5वीं क्लास पढ़ा, हमारा सीएम क्या पढ़ा मैं नहीं बोल सकता, मगर जो आदमी जो बजट को सही तरीका से नहीं देख सकते उसको मैं क्या बोल सकता हूँ। सर, निर्मला सीतारामन जी ने कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हर कंट्री में हर जो स्टेट है हर स्टेट को इक्वल अपॉर्चुनिटी देके आगे बढ़ाने के लिए जो फाइनेंस बिल लगाया, फाइनेंस बजट लगाया, मैं इसको समर्थन देते हैं, मेरे को अवकाश दिया। माननीय अध्यक्ष जी, मैं आपको बहुत बहुत बधाई देते हैं, विराम लेता हूं, धन्यवाद। पप्पू यादव जी, वो असाउद्दीन, आप बैठ जाओ। धन्यवाद हुजूर। असाउद्दीन ओवैसी जी को बोल लें दो। थैंक यू सर।